we'll have the breaking of bread, so just share a few words. अभी हम प्रभु भोज की तरफ जाएंगे और हम कुछ गीत गाएंगे और शब्द बांटेंगे. We'll just refer to the passage in 1 Corinthians chapter 11, verse 23 onwards. तो पहला कुरिन्थियों के 11वें अध्याय के 23वें वचन से हम देखेंगे. The apostle Paul received his revelation, though he was not there for the Last Supper. He received this revelation. He says in verse 23, "For I received from the Lord that which I also delivered to you, that the Lord Jesus, in the night in which he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, 'This is my body, which is for you. Do in this in remembrance of me.' In the same way, he took the cup, and after the supper, he said, 'This is this cup in the new covenant, in my blood. Do this as often as you drink it, in remembrance of me. For as often as you eat this bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until he comes.'" So, so the Lord's death is central for our faith. यहाँ पे परमेश्वर की जो मृत्यु है वह हमारे लिए एक बीच का बात है. We don't just think about his death at the time of our coming, being born again, but all through our life we are thankful for his sacrifice and for his resurrection. और जब हमारा नया जन्म होता है सर, उसी समय पे हम जो यीशु मसीह की मृत्यु के बारे में नहीं सोचते, मगर हमारे पूरे जीवन में हमें उनके बलिदान के बारे में सोचना है. आई थिंक दैट्स व्हाई ही सेज दैट डू दिस इन रिमेम्बरेंस ऑफ मी. ये मुझे लगता है शायद इसीलिए उन्होंने ऐसे लिखा है कि ये प्रभु भोज मेरे याद में किया. सो फर्स्ट ही सेड अबाउट हिज बॉडी व्हिच ही सेज ही ब्रोक द ब्रेड व्हिच सिंबलाइजेस हिज बॉडी. और पहले उन्होंने लिखा है कि यह मेरी देह है जिसको तुम तोड़ो और मेरे याद में. एंड हिज बॉडी, द बाइबल सेज हिज बॉडी, विथ हिज बॉडी व्हाट डिड ही डू. तो बाइबल में लिखा है कि उसकी देह में उसने क्या किया. कैन यू टेल व्हाट ही डिड विथ हिज बॉडी. तो आप कोई बता सकते हैं कि उन्होंने अपने देह में क्या किया. ही रिसीव्ड अ ह्यूमन बॉडी थ्रू मैरी. तो उन्होंने एक मनुष्य की तरह जन्म लिया मेरी के द्वारा. एंड विद दैट बॉडी व्हाट डिड ही डू. और उस देह से उन्होंने क्या किया. ऑफर्ड हिमसेल्फ. अपने आप को बलिदान दिया. एनीथिंग एल्स. और क्या किया. व्हाट डज द वर्ड ऑफ गॉड से. परमेश्वर का वचन क्या कहता है. did God's will. कि उन्होंने परमेश्वर की इच्छा को किया. इन हिब्रूज इट सेज. इब्रानियों में वो बोलते हैं. Hebrews chapter 10, he says. इब्रानियों के 10वें अध्याय में वे बोलते हैं. Talking about that, about receiving the body, he says, I'm not reading everything. In verse 9, it says, "Behold, I have come to do thy will." He takes away the first in order to establish the second. And by this will we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. In his life he did completely, every moment he did the will of God. उनके जीवन में उन्होंने हमेशा हर समय यीशु परमेश्वर की इच्छा को किया. एंड बिकॉज ऑफ दैट वी आर सैंक्टिफाइड इट सेज थ्रू द ऑफरिंग ऑफ द बॉडी ऑफ जीसस क्राइस्ट. और उसके वजह से आज हम पवित्र ठहरते हैं क्योंकि यीशु मसीह के बलिदान के द्वारा. सो व्हेन वी शेयर इन द बॉडी ऑफ क्राइस्ट वी टू टेक दिस डिजायर विद इन अस, लॉर्ड आई वांट टू डू योर विल.
तो जब हम मसीह के देह में भाग लेते हैं तो हमारे अंदर भी यह इच्छा होनी चाहिए कि हम लोग यीशु मसीह के अनुसरण में चलें। Then it says about his the cup. It says this cup is the new covenant in my blood. तो फिर वह उस प्याले के बारे में बोलता है कि यह प्याला मेरा लहू है नए वाचा में। And this blood, as we spoke a little earlier, he offered himself without blemish. तो जैसे हमने पहले देखा कि उन्होंने अपने आप को बिना किसी दोष के प्रस्तुत किया। It says in Hebrews 9:14. तो बाइबल कहती है इब्रानियों के 9:14 वचन में। How much more will the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without blemish to God, cleanse your conscience from dead works to serve the living God? For this reason, he is a mediator of a new covenant. So, when we are partaking of the bread and wine, तो जब हम हिस्सा बनते हैं प्रभु भोज के, we are thinking about Jesus, what he has done for us. He died for us, and he did the will of God, and he gave his life without blemish, so that our sins can be forgiven, we can get a new life. तो तब हम यीशु मसीह के बारे में सोचते हैं कि उन्होंने हमारे लिए क्या किया। वह मर गए, उन्होंने हमेशा अपने पिता की इच्छा को किया और हमेशा अपने देह को की इच्छा नहीं सुनी। And we want to live the life that is pleasing to him. और हम ऐसा एक जीवन जीना चाहते हैं जो उनको खुशी दे। It says in 1 Corinthians 5, little bit what Brother Sam read. Let us therefore, 1 Corinthians 5:8. Let us therefore celebrate the feast. Now, what we are going to have is supposed to be a feast. तो पहला कुरिन्थियंस के 5:8 में ऐसा लिखा है कि आओ आज हम आनंद के साथ उस प्रभु भोज के उत्सव को मनाएंगे। ओके। तो जो हम मनाने जा रहे हैं वह एक उत्सव है। Sometimes we don't think of it as a feast. तो कई बार हम ऐसा उसको एक उत्सव के जैसा नहीं सोचते। It says, let us celebrate the feast not with the old leaven of malice and wickedness. तो यहाँ पे ऐसा लिखा है कि उस उत्सव को मनाएंगे उस पुराने खमीर की तरह नहीं जिसमें अशुद्धता है, बट विद द अनलीवन ब्रेड ऑफ सिंसियरिटी एंड ट्रूथ। मगर उस खमीर के खमीर रहित रोटी के द्वारा जिसमें बहुत सच्चाई है और सिंसियरिटी है। ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, व्हेन वी सेलिब्रेट, व्हेन वी पार्टेक ऑफ दिस मैलिस एंड विकेडनेस, वी कैन नॉट पार्टेक विद दैट। तो भाइयों और बहनों, अगर हम इसमें हिस्सा ले रहे हैं और हमारे हृदय में गंदगी है या फिर कुछ कड़वाहट है तो हम इसमें हिस्सा नहीं ले सकते। सिंसियरिटी एंड ट्रूथ, मगर हमारे में अगर सच्चाई है तब हम इसमें हिस्सा ले सकते। दैट इज अ लाइफ दैट वी डिजायर, देन वी कैन सेलिब्रेट एंड सेलिब्रेट दिस फीस्ट। तो यह एक जीवन है जिसका हम आशा रखते हैं कि हम इस मेज में हिस्सा ले सकें। दैट्स व्हाई द वर्ड ऑफ गॉड सेज हूएवर ईट्स or drinks the cup of the Lord in an unworthy manner shall be guilty of the body of the blood of Christ. तो इसलिए परमेश्वर के वचन में लिखा है कि जो कोई भी इस मेज में हिस्सा लेता है और अच्छी रीति से नहीं, जिसके हृदय में कड़वाहट है और कुछ गंदगी है, तो वह परमेश्वर के ब्लड ऑफ क्राइस्ट वह उस पर दोष है परमेश्वर के लहू का। So let us examine ourselves and then eat of the bread and drink of the cup. और इसलिए आज हम अपने आप को जांचें और फिर इस मेज का हिस्सा बने। So that is the solemnness also of the celebration. और यही इस उत्सव मनाने का एक उद्देश्य है। So brothers and sisters, Jesus said to the Jews, unless you eat my flesh and drink my blood, you cannot have eternal life or in that manner. तो भाइयों और बहनों, इसीलिए यीशु मसीह ने यहूदियों से बोला कि जब तक तुम मेरी देह से नहीं खाओगे और मेरे लहू से नहीं पियोगे तब तक तुम मेरे पीछे अनंत जीवन का हिस्सा नहीं बनोगे। He said also in I don't remember exactly whether John 5 or 6, but he said that when you eat my flesh and drink my blood, you abide in me. तो यूहन्ना 5:6 में ऐसा लिखा है कि जब तुम मेरे देह से खाते हो और मेरे लहू से पीते हो तब तुम मेरे में बने रहोगे। सो वी थैंक गॉड फॉर व्हाट वी थैंक गॉड एट दिस टाइम व्हेन वी रिमेम्बर व्हाट जीसस हैज डन फॉर अस, गिव अस न्यू लाइफ बाय हिज डेथ एंड रिजरेक्शन।
तो आज हम परमेश्वर का धन्यवाद देंगे जिन्होंने हम हमारे लिए अपना जीवन दिया और उनके पुनरुत्थान के लिए हम उनको धन्यवाद देंगे. एंड वी वांट टू लुक फॉरवर्ड टू मीट हिम एंड ही वांट हिम टू प्रेजेंट अस स्पॉटलेस एंड ब्लेमलेस. तो हम ऐसे आगे देखेंगे जैसे हमें उनसे अभी मिलना है और तभी वो हमें निर्दोष और कलंक के बिना अपने पिता के सामने प्रस्तुत करेंगे. आमेन. आमेन. सो विद दैट डिजायर वी पार्टेक ऑफ द ब्रेड एंड वाइन. और उस इच्छा को रखते हुए हम उस रोटी का और इस प्याले का हिस्सा बनेंगे. थैंकिंग हिम फॉर दिस ग्रेट सैक्रिफाइस एंड फॉर ऑल हिज फेथफुलनेस. और उनको धन्यवाद देते हुए जो उन्होंने बलिदान दिया और उन्होंने जितना विश्वास योग्य वो हैं. हाउ वंडरफुल एंड हाउ प्रेशियस इज द ब्लड ऑफ क्राइस्ट. कितना अद्भुत और कितना कीमती परमेश्वर का यीशु मसीह का लहू है. दैट कैन क्लेंस मी ऑफ एनी सिन. वह मुझे किसी भी पाप से शुद्ध कर सकता है. इट गिव्स मी होप इन लाइफ. और वह मुझे आशा और जीवन देता है. इवन इफ आई हैव फॉलन रिपीटेडली. भले ही मैं कितनी बार भी गिर जाऊं. इवन इफ आई हैव फॉलन रिपीटेडली. भले ही मैं बहुत सारी बार गिर जाऊं. देयर इज होप इन गॉड. परमेश्वर में एक बहुत आशा है. ओके. द डेविल सेज देयर इज नो होप. शैतान बोलता है कि कोई आशा नहीं है. बट जीसस इन जीसस देयर इज होप. मगर यीशु मसीह में बहुत आशा है. बिकॉज ऑफ द ब्लड ऑफ क्राइस्ट. क्योंकि उन्होंने हमारे लिए अपना लहू बहाया. इट कॉस्ट हिम सो मच. उनको इतना दर्द हुआ. सो व्हेन वी थिंक ऑफ कमिटिंग सिन वी मस्ट फील द इम्पैक्ट दैट इट इज नॉट इट कॉस्ट जीसस सो मच. और जब हमारे मन में विचार आता है पाप करने के लिए तब हमें महसूस करना चाहिए कि इसको इसके लिए यीशु मसीह ने कितना बलिदान दिया. मे गॉड हेल्प अस नॉट टू टेक सिन लाइटली इवन एज वी हर्ड टुडे. और परमेश्वर हमारी मदद करें कि हम पाप को इतना हल्के तरीके से नहीं लें. वन सिन. नो नो नो. इवन दैट वन सिन हेल्प अस टू टेक इट वेरी सीरियसली. और एक ही पाप ऐसा नहीं. उस एक पाप को भी हमें बहुत गहराई से लेना है. सो ब्रदर्स सिस्टर्स ऑल दोज हु हैव बीन बैप्टाइज्ड इन वाटर. भाइयों और बहनों जिन लोगों ने भी बपतिस्मा लिया है पानी का. दैट मीन्स हु आर बोर्न अगेन एंड हु आर बैप्टाइज्ड इन वाटर. जिन लोगों का पुनर्जन्म हुआ है और जिन्होंने बपतिस्मा लिया है. एंड लिविंग दैट रिलेशनशिप विद क्राइस्ट. और वे यीशु मसीह के साथ उस संबंध में जी रहे हैं. नॉट हार्बरिंग एनी सीक्रेट सिन. और वे कोई गुप्त पाप अपने जीवन में नहीं रखते. इफ देयर इज अ सीक्रेट सिन वी कैन रिपेंट एंड वी कैन आस्क गॉड टू फॉरगिव अस एंड क्लींस अस. और ऐसा कोई गुप्त पाप है तो हम पश्चाताप कर सकते हैं और परमेश्वर को माफ करने के लिए बोल सकते हैं. इवन इफ देयर इज सम फेलियर टुडे वी कैन आस्क हिम टू फॉरगिव अस. और अगर आज भी कोई ऐसा हमें पीछे हटा हूं तो भी हम उसके लिए माफी मांग सकते हैं. एंड देन वी कैन पार्टेक. और फिर हम हिस्सा ले सकते हैं.